देख रहे हैं DST लाइव न्यूज। गुजरात के विधायक जिग्नेश मेवानी आज बेगूसराय पहुंचते ही खासे तेवर में दिखे और गिरिराज सिंह पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि आज जब गिरिराज सिंह की पैरों तले जमीन खिसकती जा रही है तो उनकी जबान भी पतली हो गई है और वो अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं। गिरिराज सिंह लाखों करोड़ों में खेलने वाले नेता है और 5 स्टार होटल में रहते हैं। वहीं कन्हैया कुमार एक आंगनबाड़ी सेविका का बेटा है। अगर वह बेगूसराय से सांसद बनता है तो निश्चित रूप से गरीब और मजदूरों की आवाज़ उठाएगा। जिग्नेश मेवानी ने कहा कि हम तो फ्रंट फुट के बल्लेबाज हैं और सदैव छक्का ही मारते हैं। बेगूसराय में भी हम लोग छक्का मार के दिखाएंगे। रही बात गुजरात में बिहारियों की पिटाई के संबंध में, तो पिटाई के वक्त भी और अभी भी केंद्र और गुजरात में भाजपा की सरकार थी और जब बिहारियों की पिटाई हुई थी उस वक्त गिरिराज सिंह कहाँ थे। पिछले कुछ दिनों से वायरल हो रहे जिग्नेश मेवानी की पिटाई के संबंध में जब उनसे पूछा गया तो जिग्नेश मेवानी ने कहा यह सब विरोधियों की चाल है। हमने भाजपा को पिछले 3 वर्ष इतना पीटा है कि अभी पिटाई भूलकर अब वो दूसरे की छवि बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। बेगूसराय से पिंकल कुमार, DNCT लाइव ब्यूरो रिपोर्ट, बेगूसराय। हम तो एक ही नारा लगाने के लिए आए हैं कि बिहार का बेटा कैसा हो, कॉमरेड कन्हैया कुमार के जैसा। और गिरिराज जी की हालत जितनी पतली होती जा रही है, पैरों से जितनी जमीन खिसकती जा रही है, उतनी उनकी जबान भी खिसकती जा रही है। भाषा की तमीज नहीं रही, गंदे शब्दों का प्रयोग कर रहे, ये उनकी बौखलाहट को दिखाता है। पिछले 5-6 महीने में कन्हैया ने ग्राउंड जीरो पे गांव में घूमकर जो काम किया है और मैंने जनता के साथ जो संवाद किया भी आप कन्हैया को क्यों जिताना चाहते हो, एक बात उन्होंने बोला है कि गिरिराज सिंह तो लाखों करोड़ों अरबों में खेलते हैं, भारत सरकार के मंत्री हैं, 5 स्टार होटल में रुकते हैं, बांटने के लिए करोड़ों अरबों रुपए हैं। और दूसरी तरफ वो कन्हैया है जिसकी माँ आंगनबाड़ी की सेविका है। उसका बेटा यदि चुनाव लड़ेगा और जीतेगा तो वो किसान और मजदूर की, गरीब और मजलूम की बात सुनेगा, वो नहीं जो 5 स्टार के होटल में रुकता है। गुजरात प्रकरण को लेकर हमने ये मुद्दा उठाया था कि यूपी और बिहार के मजदूरों को गुजरात में जब मारा गया तो हम और हार्दिक पटेल ने उसका विरोध किया। अमित शाह और नरेंद्र मोदी खामोश रहे और अब गिरिराज सिंह वोट लेने आए हैं तो गिरिराज सिंह को हम पूछना चाहते हैं कि आपकी सरकार है गुजरात में भाजपा की, केंद्र में भी आपकी सरकार, तो जब बिहारियों के ऊपर गुजरात में हमले हो रहे थे तब गिरिराज सिंह कहाँ थे? तब माननीय प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री होने के नाते और गुजराती होने के नाते ये अपील गुजरात की जनता को क्यों नहीं किया कि बिहार और यूपी के मजदूरों के साथ इस प्रकार का व्यवहार नहीं होना चाहिए। और यदि उस वक्त वो अपील नहीं किया तो इस वक्त कौन सा मुंह लेकर गिरिराज जी और नरेंद्र मोदी यहाँ बिहारियों का वोट मांगने के लिए आएंगे, ये सवाल पूछना चाहते हैं। सोशल मीडिया पर एक चीज और अभी उड़ाया जा रहा है आपकी पिटाई के बारे में, कौन लोग हो सकते हैं इसके पीछे? वो तो पिछले साल हमको डिटेन किया था, हमने भाजपा को 3 साल में इतना पीटा है उसकी बौखलाहट में चल में बेचारे पोस्ट बना रहे हैं। ठीक है, 2500 रुपये दिए होंगे मोदी जी ने तो काम कर रहे हैं। तो यानी कि रीमा कहीं कहीं आपको बदनाम करने का, आपकी छवि को बदनाम करने का, कहाँ हमारी बदनामी हो रही है? तो फ्रंट पुल का बल्लेबाज हूँ, हाफ वॉली हो, फुलटो ले धमाधम छक्का मारता हूँ।